हम लोगों के गांव में बारिश थोड़ी होता है, पानी पड़े छे पानी, यही कहता है सब। अब मेरी मम्मी ये नहीं कहेगी कि सोचे किचन में पानी आएगा, खाना आज मम्मी के भंसाघर में पानी पड़ जाता है, फिर छोरा गौठा आर के झाँप ले, यही बोलता है। और हम लोग थोड़ी ड्रिंक करते हैं, पानी पीते हैं पानी। हाँ, हम लोग पटरी पे पैदल थोड़ी चलते हैं, चलते भाई के पानी पड़े लागे छे। हाँ।